कि यदि जरूरत पड़ता है लेकिन सरकार को नारा दलाल हम दो हमारे दो हम अटैक करो यदि जरूरत पड़ता है तो खासकर कोयला खादान और कंपनी के सामने रहे वाला कि हम तो हमारे तीन और तीसरा के तलवार धरैया क्योंकि आज अब घड़ी घड़ी लड़े है तो तीसरा के तीर धनुष धरैया कहे कि आज लड़ाई तो लड़े है तो ऐसे हार नहीं मानते कि झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है उठो नौजवानों फिर से इनकलाब आया है कि जब जब सजी है थाल क्रांति की जब सजी है थाल क्रांति की माओ ने खुद बेटों की बोलियां दी है क्रांति ने एक सर मांगा है हमने भर भर के झोलियां दी झारखंड का जिसने न्याय मिला है एक बार सीधा जाइए लड़ाई भी बहुत लड़ना हो बाकी आज जितना ध्यान जुटल है आयोजन समिति के धन्यवाद माय मसी सब आइला मसी बिसी खाला से जितना ध्यान आइला सोबिन के बहुत बहुत धन्यवाद तोनी को धन्यवाद जिसम के देखे पावा या फिलहाल बाती बरिए रहले थाना के भी लोग आइले अपने को धन्यवाद जिसने आए हैं आज पब्लिक खातिर आए हैं बाकी दिन भला कंपनी तरफ से बात अलग है आज पब्लिक तरफ से तो थाना पर भाई के धन्यवाद दिए हिंदी से कहते पता नहीं मुझे थाना पर भाई महोदय आपका भी धन्यवाद आप दल बल के साथ आए हैं प्रेस मीडिया से आए हैं चाहे प्रेस है प्रिंट मीडिया डिजिटल मीडिया सोशल मीडिया जो भी आए उनका धन्यवाद इस कार्यक्रम के आयोजन को सफल बनाने में जिनकी भूमिका रही सबका हम धन्यवाद करते हैं और वैसे जितना जान हमर से बोलो लगा सभी के संगे जो हाथ करे है ताकि एक एक करबे तो ढेर रात हो जाते और जे हमर से छोटे लगा अपने के आशीष दे जैसे चेंगड़ा गिला और हटाई करबो बढ़िया से पढ़ाई लिखाई करिया आज यदि हमने पढ़ाई लिखाई करल है तब जाके मुख्यमंत्री भी हमने देख के रास्ता बदल ले पता होगी ना जब हम एक बार न हिलाई के रखल है और 10 को 12 को 15 को बहरा एकदम की बेटे राज से पता है कि ना जिंदाबाद जिंदाबाद और साथ ही साथ याद रखिए 2024 में कोका विधायक के लिए विशेष करिया जहां अधिकार के बाद बचके नहीं पा रहा है जंगला गर्दन जमकुपुर जिला के पाटा पिलाई बचने अखन जाति के विधायक बाकी जगह है उला को ध्यान रखिए क्योंकि जे हमर संगे डरा नहीं पाते जे हमर मोरला बात चुपचाप तमाशा देखता है वो कुछ भी व्यापारी जनप्रतिनिधि नहीं हो पाए